afternoon, everyone. I, Mudita Raj, Assistant Professor, Delhi Metropolitan Education, welcome you all to the 23rd episode of the Vibrant India series. I also welcome all our viewers who are watching us live on Facebook. Vibrant India series, VIS, is an initiative of DME Media School for celebrating 75 years of India's independence. This series will be a year-long exercise. As a part of this series, we invite inspiring personalities for online talk, interview, and interaction with our students. The invited personalities for this series are from all walks of life and from all parts of the country. And today, our special guest is Mr. Lakshmi Shankar Bajpai, a poet, lyricist, and communicator. I would like to take a moment now and introduce Delhi Metropolitan Education to our viewers. Delhi Metropolitan Education, DME, is an A-grade premier educational institute affiliated to Guru Gobind Singh Indraprastha University, New Delhi, and approved by the Bar Council of India. The institute offers BBA, BLLB, BBLLB with BCI approval and BAJMC program. DME believes in imparting world-class education to its students while training them to develop and enhance their skills. This education and training enables them in taking up challenges of the industry and creating a space for themselves with their competence and vigor. DME Media School is one of the most promising media institutes in the country. It offers BA in Journalism and Mass Communication. It is recognized as a school focused on the growth of its faculty and students through academic and co-curricular activities. Major flagship events and initiatives of the school include B.G. Varghese Guest Lecture Series, Peer-to-Peer FDP, International Film Festival, SIFI, International Conference, ICANN, and Rithika, a convention of media students. And newly added to this list is VIS, the Vibrant India Series. It is our privilege to introduce you to our guest, the personality of the 23rd episode of the Vibrant India Series. I request Akshita, student of DME Media School, to introduce our guest of the day. Akshita. Thank you, ma'am. Lakshmi Shankar Bajpai is a renowned poet, lyricist, and communicator. He is the former Deputy Director General of All India Radio and Station Director of AIR Delhi Radio Station. He is a renowned broadcaster and commentator. Mr. Bajpai has received many prestigious awards for his exemplary work and writes 30 genres of poetry and has been published in various national and international magazines of repute. Sir represented India in 2013 in World Poetry Festival in Venezuela. His poetry has been translated in Japanese, Italian, Spanish, Russian, amongst other languages. Sir has been special invitee in institutes like Bharatiya Gyanpeeth, Sahitya Academy, National Book Trust, and Poetry Society of India. Mr. Bajpai is a media educator in 7 institutes of repute. Let's see 2 glimpses from his life. For joining us today, sir. It is indeed an honor to host you. I now request Dr. Susmita Bala, Head DME Media School, to welcome the guest. Over to you, ma'am. Thank you, Mudita. Welcome, everybody, in episode 23 of Vibrant India Series. We launched this digital program on August 9 on the anniversary of Quit India Movement. Vibrant India series is a tribute to all those people who made supreme sacrifices for the independence of our motherland. India will be completing 75 years of independence next year. We have started celebration this year only. This program has been launched as a part of these celebrations. In the first episode of Vibrant India series, our guest was Brigadier P.K. Saxena, who served the country in 2 wars. Following this, Madam Bhavin Kandari, a known environment activist,
Professor Ujjwal K. Chaudhary, Senior Media Educator and Column Writer, Dr. Nakul Parashar, Science Communicator and Director of Vigyan Prasar, Dr. Munisha Behel, Social Activist from the Northeast, Mr. Rajesh Badal, Senior Journalist, Writer, Filmmaker and Broadcaster, Colonel R. K. Dargan, Professor and Advisor at MIT School of Communication, MIT University, Noida, graced this program. To name the other celebrated personalities in the series, Mr. Ashish Kulkarni, the pioneer of animation industry and startup consultant, Captain Dharmveer Singh, a versatile personality and an army man, Madam Jyotika Kalra, member of National Human Rights Commission, Mr. Sanjay Banerjee, a sports journalist, broadcaster and commentator, Mr. Augustine Weller, communication specialist with UNICEF, Captain Indrani Singh, a pilot and entrepreneur, Ms. Vibha Lakhera, a social activist, Mr. Arvind Gore, a theater personality, Dr. Satchidanand Joshi, a writer and educational administrator, Lieutenant General Sanjay Kulkarni from the Indian Army, Dr. Gurmeet Singh, author and global Hindi educator, Squadron Leader Prerna Chaturvedi, a veteran of Indian Air Force, and Mr. Shambhunath Shukla, a senior journalist, column writer and author, were our guests. In the making of this country, we all play our roles as a soldier, doctor, engineer, educator, journalist, lawyer, environment activist, social activist, science communicator, filmmaker, human rights protector, journalist, poet, communicator. Today, in episode, we have an inspiring personality, Mr. Lakshmi Shankar Vajpayee, an eminent poet, commentator, broadcaster, and author. Sir, aapki kavitaen bahut hi inspiring hoti hain, aur aaj is episode mein, Vibrant India series mein, hum aapka hardik swagat karte hain. Thank you. Thank you, ma'am. I now request Professor Dr. Amrish Saxena, Dean DME Media School and originator ideator of the Vibrant India series to address the gathering and take the program forward. Over to you, sir. Thank you, Mudita. So it's indeed a pleasure that Mr. Lakshmi Shankar Vajpayee has joined with us. He has always been there whenever we need him, and he has a close association personally with me and also with the DME Media School. And he has a multifaceted personality, and he is good in so many things that it's difficult to decide in which thing he is the best. But then definitely he has more knack in writing and poetry, which is his forte, but then he has been throughout his life, he has been a broadcaster, and the kind of intense understanding that he has in different formats of radio, that's completely unprecedented, exceptional. Also, he is a very, very impressive commentator, and he has been doing commentary of right from Republic Day to Independence Day functions and all. So today we will try to explore something more about him, because that's the nature of this program VIS. VIS ka jo puri kalpana hai, uske piche जो विचार है वो यही है कि जो लोग भी अपने क्षेत्रों में कुछ बहुत अच्छा ऐसा काम किया है जिसे आगे आने वाली जो जनरेशन है, आगे आने वाली पीढ़ियां हैं, वो उनके बारे में अगर ज्यादा जाने और उनसे प्रेरणा लें, तो वो कुछ अपनी लाइफ में अच्छा कर सकती हैं। और जब सिर्फ अपने लाइफ में अच्छा करने की बात नहीं है, वो अपनी लाइफ में अगर अच्छा करेंगे तो सोसाइटी के लिए भी कुछ योगदान दे सकते हैं, इस देश के लिए भी योगदान दे सकते हैं। तो इसलिए चूंकि हमारा देश 75 ईयर्स इंडिपेंडेंस के पूरा कर रहा है, तो उस लिहाज से ये विचार आया कि इस तरह की एक सीरीज शुरू की जाए, एंड वी ट्राई टू रीच आउट टू सच काइंड ऑफ पीपल हु कैन बी रेडी टू स्पेयर time for us, for our students, and they talk to the students,
tell about their life journey, their achievements, their challenges and all, and so that there is something to take away from the session. So, main Lakshmi Shankar Vajpayee ji ka swagat karta hu is karyakram mein, aur jaisa ki hamara jo ab dusre segment mein hum enter karenge, usme main unse anurodh karunga ki wo apni life journey ke bare mein हमें बताएं, खासतौर से जो भी उन्होंने काम किया, जो भी उपलब्धियां हुई, जिस तरह की चुनौतियां जीवन में आई, जिस तरह के लोगों का साथ हुआ, जहां से उन्हें प्रेरणा मिली, तो आगे और उससे को सुन के बाकी लोग प्रेरणा ले सकते हैं। जो चैलेंजेस जिस तरह से उन्होंने मीट किए, तो वो चैलेंजेस अगर उस तरह के आज के सामने, आज की पीढ़ी के सामने आते हैं, वो उनसे कैसे कैसे उनसे दो चार हों और कैसे उनसे आगे निकलें। तो इसी अनुरोध के साथ वाजपेयी जी, मैं आपसे चाहता हूं कि आप अपने बारे में और अपने काम के बारे में हमारे छात्रों को बताएं। जी, बहुत बहुत आभारी हूं आपका कि आपने मुझे इस कार्यक्रम से जोड़ा। मेरे पास बहुत सारी मतलब जो मैं आप सबसे साझा करूं के लिए मेरे लिए बहुत खुशी की बात है। उसके बहुत सारे कारण हैं। एक तो अमृत महोत्सव से ये कार्यक्रम जुड़ा हुआ है और मैंने बहुत बार लाल किले से और 26 जनवरी राजपथ से जो आंखों देखा हाल सुना है। तो मैं स्वाधीनता संग्राम जो है पूरा, वो आप जानते हैं कि एक मिनट की कमेंट्री देने के लिए आपको घंटों पढ़ना पड़ता है, तो सारा पढ़ा हुआ है। एक तो मेरा खुशी की बात यह है कि अमृत महोत्सव के संदर्भ में ये कार्यक्रम है। दूसरी खुशी की बात ये है कि ये मीडिया से जुड़ा हुआ मामला है सारा, जिसमें मैंने पूरी जिंदगी गुजारी है और डीएमए में इतनी मैं आया भी हूँ। और सबसे खुशी की बात यह है कि अम्बरीश जी मेरे साथ बातचीत कर रहे हैं। मैं जैसे उन्होंने भी बताया था, बहुत पुराने मित्र हैं, कई दशक हो गए अब तो। अब जहां तक मुझे बड़ा संकोच भी था सुष्मिता जी, जब अम्बरीश जी ने ऐसे बताया वो इंस्पिरेशन और वगैरह वगैरह, तो लेकिन जब अभी आपने जब नाम गिनाए तो उसमें कम से कम एक दर्जन तो मेरे मित्र निकले, बहुत अच्छी खुशी की बात, थोड़ा मेरा डर कम हुआ और तो बहुत अच्छा लग रहा है। जहां तक मेरी एक यात्रा की बात है, देखिए मैं शुरू में मतलब शुरुआत से ही मुझे ये था कि बचपन से ही मेरे कोई राजनीतिक परिवार से नहीं हूं, लेकिन वो पता नहीं कैसे आजादी की लड़ाई के प्रति भी एक आकर्षण था। और हमेशा मेरे उसमें मतलब मेरी खुशियां क्या थी, आगे चल के जैसे कल्पनाएं होती हैं कि काश मैं किसी दिन भगत सिंह जी की माँ से मिल पाऊं, काश सुभाष चंद्र बोस प्रकट हो जाए। हमारे कानपुर में वो अखबार वाला निकलता था और सब लोग टूट पड़ते थे कि सुभाष बोस जिंदा है। तो मेरे मतलब कुछ बचपन से इस तरह का एक मतलब मेरे भीतर ऐसा रहा है। अब इसलिए तय था कि मैं कोई उस तरह की नौकरी नहीं करूंगा 10 से 5 वाली, वो सार्वजनिक जीवन वाली नौकरी ही होना चाहिए। तो गनीमत है कि IAS वगैरह की तैयारी भी की, PCS की, रिटर्न वगैरह क्वालिफाई किए, लेकिन मुझे जब ये मिल गया आकाशवाणी का ये UPSC के माध्यम से, तो मुझे लगा सबसे अच्छा माध्यम मुझे मिल गया, फिर मैंने मुड़ के नहीं देखा। अब बात सिर्फ इतनी आती है कि हम अपने युवा दोस्तों के लिए बताना चाहेंगे जो असली आज का कार्यक्रम का जो मुद्दा है, वो मैं ये मानता हूं कि अगर कोई काम आप रूटीन में करते हैं तो उससे कुछ बहुत ज्यादा हासिल नहीं होना है, लेकिन उसी काम को अगर आप एक मिशन मोड में करते हैं तो फिर नतीजे बिल्कुल अलग हो जाते हैं। उस काम में आप कितना स्वयं इन्वॉल्व है, और जब आप अपने काम में आपको आनंद आता है, खुशी मिलती है। मेरे साथ यही सबसे बड़ी बात है कि मुझे मेरा काम इतना प्यारा रहा कि मैंने पूरे 35 साल इसमें इस माध्यम में लगाए आकाशवाणी। उस 35 साल में 2-4 अपवाद हैं, अब वो आप जानते हैं, माता पिता की मृत्यु, 1-2 कुछ और कभी रहा होगा। पूरे 35 साल मैंने कभी कोई छुट्टी नहीं ली, बल्कि वो होता ही है कि 15 अगस्त से तो सुबह 4 बजे से भागो और 26 जनवरी तो सुबह 4 बजे से भागो, छुट्टी वाले दिन और काम बढ़ जाता है। लेकिन मुझे उसकी कोई कभी मतलब वो शिकायत नहीं, बड़ा आनंद आता था। रात के डेट में कभी ऑफिसर बन के रहना नहीं चाहा मैंने, तो होता ही था 5 दिन पूरा एडमिनिस्ट्रेशन देखना, कई सारे चैनल आप जानते हैं आकाशवाणी दिल्ली में कितने सारे चैनल, राजधानी वो आपका इंद्रप्रस्थ चैनल, युवाणी चैनल, FM गोल्ड चैनल, FM रेनबो चैनल वगैरह वगैरह, इतने सारे चैनल, तो एडमिनिस्ट्रेशन देखना। लेकिन प्रोडक्शन मैंने कभी छोड़ा नहीं, ब्रॉडकास्टर होना नहीं छोड़ा, तो ब्रॉडकास्ट के कुछ प्रोडक्शन करते रहना,
तो पता चला रात के शनिवार के दिन या संडे के दिन फिर प्रोडक्शन में, तो रात के 1:30 बजे अगर निकलना होता था स्टूडियो से बाहर तो थकान नहीं होती थी, बड़ी खुशी मिलती थी, बड़ा एक उत्साह रहता था। तो वो एक बात है कि अगर आप, जैसे मैंने कहा, तो मैं आपको उदाहरण दे के ही बताता हूँ। मसलन मेरी पहली पोस्टिंग ग्वालियर में हुई। अब ग्वालियर में क्या था कि अब ये कि एक जो मैं आपसे साझा करना चाहूँ मीडिया के नाते कि आपको 24 घंटे आपको बहुत सब तरफ जो है ना एक देखना पड़ता है, चीजों को महसूस करना पड़ता है। और जिस शहर में आप जाते हैं उस शहर के 30-30 साल से रहने वाले वो चीजें नहीं जान पाते जो हम लोग को जानना चाहिए या जानना पड़ता है या जानना अच्छी मीडिया कर्मी के लिए होना चाहिए जरूरी। तो अब हुआ क्या कि वहां 3 रूट पे वो टेम्पो चलते थे सिर्फ। अब टेम्पो वाले ने आपको कहीं उतार दिया तो उसके अंदर 1 किलोमीटर जाना है, उसके लिए कोई साधन ही नहीं था। अब रात में कोई बीमार पड़ जाए, कुछ हो जाए तो क्या करे, या सामान बहुत ज्यादा है तो क्या करे, वगैरह वगैरह। अब ये ग्वालियर शहर तो चल ही रहा था, मेरी पोस्टिंग अस्सी में हुई, लेकिन मैं कानपुर में से आया था, वहां तो आप घर से बाहर निकले तो रिक्शे बैठ गए। तो मैंने फिर क्या किया, देखिए कि वो प्रिंसली स्टेट है ग्वालियर, जो आप जानते हैं, किसी भारत के किसी प्रिंसली स्टेट में जहां राजाओं का शासन था, वहां रिक्शे नहीं चलते, मनुष्य के द्वारा खींचे रिक्शे नहीं चलते, तांगे चलते हैं। इसलिए लोगों ने बताया कि यहाँ बड़ा मुश्किल, यहाँ रिक्शा विक्शा नहीं आ पाएगा, यहाँ तो कभी आने नहीं। लेकिन मैंने एक मुहिम चलाई। अब ये भी सौभाग्य की बात, उन दिनों रेडियो बहुत ताकतवर था, 80 की बात में कर रहा हूँ, तब दूरदर्शन था लेकिन उसका बहुत उतना इम्पैक्ट नहीं आ पाया, ना दूरदर्शन ना टेलीविजन सेट थे लोगों के पास। तो वो दौर दरब बहुत ऐसा था जब पूरा अपने ग्वालियर में लिसनिंग जबरदस्त थी, आपकी आवाज थी वहां कोई, तो मैंने उसके लिए माहौल बनाया, वहां जो लोगों की समस्याएं उनको लेके एक प्रोग्राम किया। फिर वहां के जो ओपिनियन मेकर्स हैं, माधवराव सिंधिया जी उस समय थे और जो लोग थे शहर के, उनको बुला के चर्चा कराई। और एक जैसे मैंने कहा मिशन मोड की बात, तो ये एक मुहिम सी चलाई और बस टू कट शॉर्ट ग्वालियर में रिक्शा चल गया। अब उसके बाद वो कंटिन्यू हुआ नहीं हुआ मैं नहीं जानता, लेकिन वो रिक्शा चला, ये एक बहुत ऐतिहासिक घटना थी भाग ले। और छुटपुट जो हुआ उनको छोड़ता हूँ, अब सीधे चलता हूँ जैसे बीकानेर की बात बताऊं कि कैसे एक मीडिया कर्मी को कितना ने एक सजग होना पड़ता है। वो देखिए कि मैं इत्तफाकन किसी एक हिस्ट्री के प्रोफेसर के पास गया और उनसे कुछ सब्जेक्ट वो जो है डिस्कस करने गया। अब ये भी है कि मैंने देखा है अब आकाशवाणी में इतने साल से कि जो लोग आते हैं काम करते हैं वो ठीक है, रूटीन चलता रहता है, कुछ उन्होंने बना लिया, प्लानिंग कर ली और लोगों से पूछ लिया कि अच्छा कोई टॉपिक बता दो, लोग आए प्रोग्राम करके चले गए। नहीं, तो मैंने क्या करता था उस जहां भी रहा मैं, तो वो हर सुबह मैं किसी न किसी विद्वान के पास, कभी फिजिक्स केमिस्ट्री वो साइंस हिस्ट्री वगैरह वगैरह, उनके पास जाके बैठता, उनसे डिस्कस करता था, बहुत सारे टॉपिक्स मिलते थे उस इलाके के बारे में, तरह तरह की चीजें। तो मैं इसी तरह हिस्ट्री के प्रोफेसर से मिलने गया। अब गाड़ी मैंने वहां पे जहां वो रहते थे गाड़ी खड़ी कर दी मैंने, अंदर एक गली सी थी और गली के दोनों तरफ काला काला वो कचरा इसे वो दलदल सारा देख रहा था मैं, तो मैं बड़ा हैरान हुआ। काफी दूर जाके फिर उनका घर निकला, मिला प्रोफेसर साहब बाहर आए, तो मेरा पहला सवाल ये था, मैंने कहा प्रोफेसर साहब ये सब कब से है। मेरा आशय था कि जो ये कितनी गंदगी गली में, इतना सारा दलदल, ये सारा कचरा, ये सब कुछ है। तो प्रोफेसर साहब बोले क्या कब से है, उन्हें पता भी नहीं था कि क्या कब से। उन्होंने कहा नहीं नहीं ये जो सारा दलदल ये सब कुछ है ये कब से। तो वो सोचने लगे बोले ये है क्या, तो कब से पता नहीं कब से। तो उनके लिए उसका मतलब भी नहीं था, लेकिन मैं चूंकि मीडिया से आया था तो मैं वहां उनसे बात बात करके सीधे अपने डायरेक्टर के पास गया उस समय। तो उनको मैंने बताया कि मैं ऐसे ऐसे कार्यक्रम करने वाला हूँ, उनका जरूर करो। फिर मैं वो अपना मल्ले करके पूरा टीम लेकर के उस इलाके में गया, वो दलितों की बस्ती थी एक्चुअली, और वहां ना कोई सीवरेज सिस्टम, ना कोई किसी तरह के साफ सफाई का इंतजाम। वहां के म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर के पास गया बैलेंसिंग करने के लिए, हम लोग एक तरफा नहीं करते जैसे आज का मीडिया चलता है और वो ठान के ही चलते, एक तरफा चीजें सुनाई जाती दिखाई जाती है, वो गलत है झूठ है जो भी है, लेकिन ऐसा नहीं होता। आकाशवाणी में एक मर्यादा है कि आप जो भी करें उसको बैलेंस करिए। आप सरकार की आलोचना मैंने जीवन भर की है, जीवन भर, लेकिन उसको बैलेंस किया है। अब कोई विषय लिया तो उसमें जो भी टॉप मोस्ट है, सेक्रेटरी है, मंत्री है, उनसे बैलेंस करा लिया भाई ये है। तो बहरा तो उनका मैंने बयान लिया और वो जब प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट हुआ तो समझिए कि जैसे पूरे शहर में पूरी अखबार वालों ने उसको छाप दिया, ये कर दिया, पूरा हलचल मच गया, विधानसभा में सवाल उठ गया वगैरह वगैरह। तो बड़ी उसका वो हुआ। अब मेरा तो पता नहीं, शायद उस जो भी हुआ हो, मैं तो 1.5 साल बाद वहां से ट्रांसफर हो गया, इत्तफाक से मैं अल्मोड़ा चला गया। लेकिन
वहां मैं एक शादी में जब गया तो हमारे कंट्रोल रूम के इंजीनियरों ने बताया कि आपने प्रोग्राम किया था तो आप जाइए उस इलाके को घूम के आइए। वो 3-4 किलोमीटर का जो दायरा बस्ती थी पूरी उसका पूरा कायाकल्प हो गया था। वहां सड़कें बन गई, वहां वो साफ सफाई हो गई, सीवर सिस्टम आ गया, उस दलित बस्ती का पूरा खाका। तो इसमें मुद्दे की बात ये थी कि वो जो प्रोफेसर साहब वहां इतने साल से रहे वो महसूस भी नहीं कर पाए, लेकिन मैं चूंकि मीडिया से था तो मैंने उस चीज को महसूस किया, उसको कार्यक्रम बनाया तो उसका इतना बड़ा इम्पैक्ट हो गया। इसी तरह का चलता रहा, जहां भी मैं रहा उस इलाके में क्या हो सकता है उसका सोशल डेवलपमेंट। अब एक बहुत बड़ा ब्रांड है भारत में लेकिन उसकी बुनियाद हमारे बीकानेर में, वहां के जो डायरेक्टर वो थे इंडस्ट्री थे, वहां के बड़े भारी जो बहुत बड़े बिजनेसमैन थे उन्होंने मिलके उसकी बुनियाद रखी गई थी। आज वो देश का मैं नाम नहीं लूंगा, बहुत बड़ा ब्रांड है घी का। तो ऐसे होता है कि आप कहीं शुरुआत कर देते हैं, कहीं कंकरी फेंक देते हैं तालाब में, मीडिया का काम यही है, फिर उसकी लहरें कहां तक जाती हैं और उनका क्या असर होता है ये बड़ी बात। इसी तरह अब सीधे सीधे हम अगर नेशनल चैनल पे आ जाए, ईश्वर ने मुझे मौका दिया कि आकाशवाणी का जब नेशनल चैनल बना तो उसमें मुझे भी उस टीम में बुला लिया गया तब अल्मोड़ा से। अब वहां मैं जैसे मान लीजिए वहां भी इस तरह के बहुत सारे कार्यक्रम किए। अब दो का सिर्फ जिक्र करूंगा, पान मसालों के लेके कोई कानून ही नहीं था भारत में लेकिन हम लोगों ने इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट ब्रॉडकास्ट की, उसका एक इम्पैक्ट बना और उसकी वजह से पान मसाला पे भारत में कानून बना तो वो आकाशवाणी के नेशनल चैनल के उस कार्यक्रम की वजह से बना। एक दूसरा उदाहरण देता हूँ, मैंने एक अखबार में 5वें पेज पे एक छोटे से पैराग्राफ में एक रिपोर्ट पढ़ी कि बच्चे, छोटे बच्चे, दिल्ली के एक हमारे बाल रोग विशेषज्ञ थे, उन्होंने कोई 500 बच्चों पे स्टडी किया था कि बच्चों में कोई अजीब सी बीमारियां होती जिनका कोई मतलब उनको डायग्नोस करना मुश्किल है। उन्होंने पता लगाया कि ये जो प्री प्राइमरी एजुकेशन है इसकी वजह से बच्चे बीमार पड़ रहे हैं। तो ये रिपोर्ट थी, मैं सीधे फिर एनसीईआरटी गया, वहां से पूरी रिपोर्ट लेके आया, फिर उस पर कार्यक्रम बनाया, कार्यक्रम था उड़ने दो परिंदों को। और प्री प्राइमरी एजुकेशन जो हमारे देश में है, देखिए इत्तफाक से दुर्भाग्य से दुनिया के किसी भी बड़े मुल्क में यानी इंग्लैंड, अमेरिका, जर्मनी, कहीं भी आप बच्चे को 5 साल से पहले नहीं पढ़ा सकते, लेकिन भारत में 3 साल से बच्चे को वहां स्कूलिंग स्कूल शुरू हो जाता है। अब वो अगर सचमुच का प्ले स्कूल हो तो कोई परेशानी नहीं, लेकिन प्ले स्कूल नहीं होता, लोगों को एक मिल गया धंधा बिना किसी कच्चा माल के, किसी गैराज में कुछ स्कूल खोल लिया, अपने परिवार वालों को प्रिंसिपल ये सब बना दिया और वो बच्चों को उसमें दुर्गति होती है। वो जो मैंने कार्यक्रम बनाया उसका इम्पैक्ट ये रहा कि यशपाल कमेटी बिठाई गई, भारत सरकार ने बिठाई प्री प्राइमरी एजुकेशन के लिए। तो इस तरह के बहुत सारे काम, जब दिल्ली स्टेशन आया, बहुत सारे हैं, सैकड़ों में, दो चार सिर्फ आपसे इसलिए साझा करता हूं कि अगर आप इस तरह मतलब एक सोचते हैं उस पर काम करते हैं तो परिणाम मिलते हैं। मसलन एक कार्यक्रम चलता था जनमंच और उसमें केंद्रीय मंत्री को हम बुलाते थे, किसी केंद्रीय मंत्री को, और पूरे देश से, पूरे हमारे आकाशवाणी केंद्र अलग अलग पूरे प्रांतों से सब जगह से शिकायतें और सुझाव परेशानी जो भी है वो उस मंत्रालय से जुड़ी बुलाते थे। अब रेल मंत्रालय का जब कार्यक्रम हुआ तो मैं ही उसको एंकरिंग कर रहा था और मैंने ही वो सवाल किया था कि जो मैं चाहूं, मतलब मैंने उस समय ये कहा था कि अब यानी आजादी के तब 50 साल हो चुके थे या होने वाले थे, तब की बात है आकाशवाणी दिल्ली की, कि भाई काश ऐसा हो कि कोई रेल मंत्री जनरल डिब्बे में सफर करके दिखा दे कैसे लोग भेड़ बकरी की तरह भरे रहते। तो जो उस समय रेल मंत्री थे उन्होंने घोषणा की कि अब से 2 की जगह 4 डिब्बे लगा करेंगे जनरल डिब्बे, फिर वो न्यूज बनी। आज भारत में अगर वो 4 डिब्बे जनरल के चल रहे हैं तो वो आकाशवाणी दिल्ली के मेरे उस कार्यक्रम की देन है। तो इसी तरह पूरे भारत में अगर कोई खिड़कियां बनी अलग सीनियर सिटीजन के लिए पूरे भारत में जो रेल रिजर्वेशन के लिए, तो वो आकाशवाणी दिल्ली के कार्यक्रम की वजह से बनी। फोन इन कार्यक्रम में रेलवे बोर्ड के चेयरमैन आए थे जहां एक बुजुर्ग ने फोन किया था। अब वो इसी तरह हर हफ्ते फोन इन प्रोग्राम होता था। अब जो मैं मुद्दे की बात ये कहना चाहता हूँ आपसे कि देखिए जैसे मैंने कहा ना कि एक रूटीन में चीजें चलती तो कोई उसका इम्पैक्ट नहीं बनेगा। मैं क्या करता था जब ये जनमंच कार्यक्रम होता था, अगर समाज कल्याण मंत्रालय के मंत्री आ रहे हैं तो मैं खुद फोन कर करके जितनी इंस्टीट्यूशन है कोई विजुअली चैलेंज के लिए है उनको फोन करता था कि आप अपना प्रतिनिधि भेजिए, सवाल कराइए जो आपकी समस्याएं हैं, कोई जो हैंडीकैप्स की जो ऑर्गेनाइजेशन है उनको फोन किया अपनी तरफ से कि भाई आप एक बंदा ऐसे भेजिए। तो ये काम मैंने जीवन भर किया। कोई असंगठित मजदूर है तो उनका प्रतिनिधि अपनी तरफ से बुलाएगी ताकि आपकी बात मंत्री तक पहुंचे, फिर बदलाव हो। और बदलाव होता है,
आप सोचिए कि इस दिन आपको चल नहीं पाता, ये हिंदुस्तान की ब्यूरोक्रेसी की समस्या है। मसलन जो विजुअली चैलेंज्ड है, जैसे पहले मन को ब्लाइंड बोलते थे, अब विजुअली चैलेंज्ड बोलते हैं, अच्छा शब्द हमने इस्तेमाल किया, अच्छी बात है। अब वो सड़क कैसे पार करें, क्या करें, किसी का सहारा नहीं लेना हो, कोई नहीं मिल रहा है, ऐसे समय पे है जब कोई उनको नहीं मदद दे पा, क्या करें वो। तो विदेशों में व्यवस्था होती कि वो एक घंटी दबाते हैं और उसकी वजह से ट्रैफिक रुक जाता है। दिल्ली में जब हमने ये कार्यक्रम किया फोन इन, वहां के दिल्ली की मुख्यमंत्री आई थी, उन्होंने इसे लागू करा दिया। वो चल नहीं पाया या कितना चला वो एक अलग कहानी, मेरी ब्यूरोक्रेसी में योजनाएं बड़ी बड़ी अरबों रुपए की बनती है, कुछ नहीं चल पाता वो एक अलग कहानी है, लेकिन वो चला, शुरू हुआ। दिल्ली में BRT बना, जब मैं भारत का पहला व्यक्ति इस मीडिया में 1996 में 96 मैंने ये जो एक्सीडेंट्स होते हैं रोड एक्सीडेंट, जितने लोग हमारे 5 युद्धों में मारे गए हैं उसको आप सारा टोटल कर ले, उसके कई गुना लोग हर साल रोड एक्सीडेंट में मारे जाते हैं। इतनी पॉपुलेशन नहीं है देशों के जितने लोग हमारे हर साल मर जाते हैं, और जो ऑन द स्पॉट मरते हैं उनका आंकड़ा है, जो बाद में मरते हैं उनका तो कोई आंकड़ा भी नहीं है। तो वो मैंने पहली बार वो डॉक्यूमेंट्री बनाई 97 में, और देखिए इत्तेफाक देखिए कि उसी समय स्वीडन ने ये इरादा बनाया था कि 2000 में जब वो सारा कुछ इसको जीरो पे ला देंगे, मतलब जीरो, अपवाद तो हर जगह होते हैं लेकिन, और उन्होंने अचीव कर लिया 3 साल में। लेकिन भारत में अभी तक हम सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाते रहते हैं, कुछ हुआ नहीं। तो यही मतलब है कि आप चीजों को देखना, महसूस करना, फिर उसको सरकार के सामने पेश कर देना, ये मीडिया का काम। आप किसी रूप में करें, अखबार में करें, टेलीविजन में करें, इसी तरह अभी तो आप देखिए चलन में आ गई है सारी। सबसे पहले 96 में मैंने ये शुरू किया था कि 4 लोग बैठते थे आकाशवाणी के स्टूडियो में और कोई विषय बड़ा से बड़ा नेशनल इशू लिया और 4 लोगों ने मिलकर बहस कर ली और फैसले निकाल दिए। इसने करोड़ों के देश में 4 लोग बैठ के फैसला ले ले। तो मैंने तब एक फॉर्मेट निकाला था कि कैसे, मतलब उस विषय से जुड़े पूरे 50-60 लोग बाकायदा बुलाना है और उससे जुड़े और एक दर्जन लोगों को बुलाना और एक खुला डिस्कशन करना। ये फॉर्मेट सबसे पहले आकाशवाणी में नेशनल प्रोग्राम में मैंने शुरू किया था, जो बाद में, अब चैनल तो उस वक्त थे नहीं लेकिन बाद में ये चैनलों ने अपनाया और अब एक फॉर्मेट उस तरह चलने लगा। तो कहने का मतलब ये कि हर समय जो भी काम हम करते हैं उसमें अगर हम इनोवेशन डालें, उसमें अगर हम सोच हर कदम पे अपने आप को बिल्कुल अपडेटेड रखें और होमवर्क करें, रिसर्च करते रहें, आते जाते देखें चीजों को, महसूस करें, हिंदुस्तान में जहां भी आप जिस काम में भी हैं वो आपके काम से जुड़े, उस काम में और बेहतर कैसे कुछ हो सकता है। तो मैंने हमेशा कभी भी ब्रॉडकास्टिंग में वो भी हो सकता था कि हाँ ठीक है प्रमोशन भी ऑटोमेटिक मिलते जाते और काम होता जाता होता जाता, प्रोग्राम बनते रहते, नहीं, लेकिन जहां भी रहे, जिस भी उसमें रहे, उसमें से कैसे हम उस इलाके को बेहतर बना दें, कैसे उन सिस्टम्स को बेहतर बना दें। अब अल्मोड़ा में एक चीज चलती मुझे याद आ गई, वहां ये होता था अल्मोड़ा के जो फल हैं, सेब हैं, वो पहले हल्द्वानी जाते हैं मंडी में, हल्द्वानी से दिल्ली की मंडी में जाते हैं, मंडी से पलट के फिर आते हैं, अजीब सा, मतलब आपका माथा चकरा जाए। तो मैंने उस पर एक प्रोग्राम बनाया, चीजें बहुत सारी बदली वहां पर, उन्होंने एक गाड़ी, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ने वहां से सेब लेके गाड़ियां भेजनी शुरू की ताकि लोग, और आपको जान के हैरानी होगी कि बिल्कुल पेड़ का तरोताजा टूटा हुआ सेब उस जमाने में 12 रुपए किलो में कम, ये बात है 87-88 की बात कर रहा हूँ, और वैसी क्वालिटी वाला 6 रुपए में ये खरीदा अल्मोड़ा के लोगों ने। तो यही है कि चीजों को आप देखना, महसूस करना, रिसर्च करना, उस पे काम करना, उसको लोगों तक अपने माध्यम से, जो भी मीडियम आपके पास है। और यही मेरा दर्द है, अगर ये टेलीविजन चैनल, इतने चैनल, 900 के करीब चैनल है हिंदुस्तान में, अगर ये तमाम सारा जो कि यानी फालतू के बहस, फालतू की चीखना पुकारना, ऐसे उसमें कहीं ना गरीबी आती है, ना कहीं भुखमरी है, ना कहीं बेरोजगारी कोई मुद्दा है, ना उसमें कहीं सांप्रदायिकता कोई मुद्दा, बल्कि उन्होंने अब ठेका ले लिया है धरना फैलाने का, सांप्रदायिकता फैलाने का ठेका ले लिया है। ये दुर्भाग्य की बात है। अगर ये चैनल हमारे, हमारा जो देश है, आज भी करोड़ों लोग भूखे सोते हैं, आज भी करोड़ों लोग पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं, तो हमारे देश की मीडिया को वहीं पर फोकस करना चाहिए, कैसे ये तमाम सारी जो समस्याएं हैं, एक आधी समस्या नहीं हिंदुस्तान में लाखों समस्याएं हैं, अगर वो उन पे फोकस करते ये सारे चैनल तो हिंदुस्तान का कायाकल्प हो जाता। लेकिन आज 75 साल जब होने वाले हैं आजादी के,
आज भी हम वहीं के वहीं खड़े हैं, वही गरीबी, वही भुखमरी, वही बेकारी, वही इतनी आत्महत्याएं भारत में होती है, इतनी पॉपुलेशन नहीं कई देशों की, इतना तो बहुत सारे मुद्दे हैं। तो मीडिया के कर्मे के नाते पर मेरा जीवन का एक ही लक्ष्य रहा है कि मैं कैसे जो सोशल डेवलपमेंट है और उसमें कैसे कारगर कर सकते सर। और एक दो चीजें और आखिरी में खत्म करता हूँ, वरना तो हरि अनंत हरि कथा अनंता, वो ये है कि मैंने कभी अपने ऑफिस के बाद शायद ही कभी घर सीधे घर गया, वरना ऑफिस से सीधे तरह तरह के सांस्कृतिक कार्यक्रमों में जाना, वहां प्रतिभाओं को देखना ढूंढना। मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं देखता हूँ कि जिसने सबसे पहले मेरे साथ शुरुआत की थी कार्यक्रम की, अब वो ऐसा समय था जब मैं नेशनल चैनल पे था, ऑल इंडिया रेडियो के, यहाँ दिल्ली में नेशनल नेहरू स्टेडियम में, और वहां पे तब ये नए नए चैनल आने शुरू हुए थे, तो जो बहुत सारे पत्रकार थे दूसरे दूसरे अखबारों के, उन्होंने सब मेरे साथ जैसे शुरुआत की है, तो वो या किसी नौजवान ने मेरे साथ कहीं से शुरुआत की है, तो आज वो सेलिब्रिटी, मैं कितने नाम गिना सकता हूँ, चाहे साहित्य हो, चाहे सिनेमा हो, चाहे संगीत हो, चाहे वो मीडिया चैनल हो, आज वो टॉप पोजीशंस पे जो बैठे हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। उसकी वजह सिर्फ ये है, अगर किसी टैलेंट को सही वक्त पे सही माध्यम मिल जाए, सही प्लेटफॉर्म मिल जाए, तो वो बहुत आगे जाने की गुंजाइश बनती, वरना वो ठीक उसमें टैलेंट कभी ना कभी वो जरूर आगे आएगा, लेकिन सही वक्त पे सही मार्गदर्शन मिल जाए, सही गाइडेंस मिल जाए, सही प्लेटफॉर्म मिल जाए, तो बहुत आगे जाता है। ये मुझे बहुत खुशी है कि एक कितने मतलब अगर जम्मू कश्मीर में था, कठुआ में था, अब वो एक लेडी टीचर थी, उन्होंने कविता सुनाई, कविता मुझे कंटेंट अच्छा लगा, लेकिन कविता बहुत कमजोर थी, कच्ची वजह से तो टाइप की होती है, फिर मैंने उनको अपने ऑफिस से बुलवाया और उनको जो भी बताया, जो भी समझाया, मौका दिया रेडियो में, आज वो पिछले 10 साल से साहित्य अकादमी की उस भाषा की वो सलाहकार भी हैं, पूरा हिंदुस्तान घूम चुकी हैं, सैकड़ों वर्कशॉप कर चुकी हैं, और तो ऐसे होता, वो एक अकेला उदाहरण नहीं, ऐसे मेरे पास ऐसे दर्जनों उदाहरण, मुझे बहुत संतोष मिलता है कि देखिए कोई उस बात को कहीं रेखांकित करेगा नहीं करेगा, उसका कोई होगा नहीं होगा, मुझे खुशी मिलती है कि अरे मतलब मेरी वजह से ये बहुत सारे जो लोग हैं वो अपने अपने जगह पे चमक रहे हैं, बिल्कुल एक लेजेंडरी फिगर बन गए हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो कुल मिला के शायद मैंने काफी ये जो सेगमेंट है इसमें काफी समय ले लिया। जी अमरीश जी, धन्यवाद वाजपेयी जी। तो अब मैं आपसे कुछ चीजें और जानना चाहूंगा, खासतौर पे आपने अपने ब्रॉडकास्टिंग के बारे में और ब्रॉडकास्टिंग के थ्रू जो पत्रकारिता के जिस तरह के आयाम आपने टच किए और जिस तरह की चीजें की, जिस तरह का योगदान किया, लेकिन एक आपका जो पक्ष है कमेंटेटर का, और चूंकि आप सारे राष्ट्रीय कार्यक्रमों में कमेंट्री करते रहे हैं, तो मैं चाहूंगा आप अपने कमेंट्री के जो कुछ अनुभव हैं वो भी हमारे साथ साझा करें। जी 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 हाँ, वो तो बहुत सुखद है, क्योंकि ऐसा था कि आप समझिए कि मैं 1995 में आकाशवाणी दिल्ली में आ गया, और उसके बाद से जाहिर है कि हर, क्योंकि हमारे तो पैनल होता है, और तो हम उस पैनल में जो भी और फंक्शंस तरह तरह के होते ही रहते हैं, तो उसमें कभी कभी हमने भी कमेंट्री की है और लोग भी करते रहे, लेकिन या तो मैं फिर उस कमेंट्री टीम का हेड बन के गया, तो कम से कम मतलब अपने रिटायरमेंट तक करीब करीब, यानी देश में जो कुछ घटित हुआ है, चाहे वो पार्लियामेंट में हुआ, चाहे पूरे देश में कहीं हुआ, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय, तो उनका साक्षी रहा हूं, तो ये मेरे लिए बड़े सौभाग्य की स्थिति रही। वो भी मैं आपसे एक दो एक्सपीरियंस सिर्फ साझा करूंगा, क्योंकि बातचीत तो बहुत उस तरह से, क्योंकि सैकड़ों 150 के करीब इवेंट्स का मैंने आंखों देखा हाल सुना है, तो उसमें धार्मिक भी है, अयोध्या में भगवान राम का जन्म हो, मथुरा में भगवान श्री कृष्ण का जन्म हो, उधर वो उड़ीसा में भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा हो, तो वो धार्मिक कार्यक्रम हो गए, पार्लियामेंट में बहुत सारे तो मैंने आंखों देखा हाल जो अंतिम यात्रा होती है, चाहे वो यानी जो हमारे महान नेता जब हमारे उनका निधन हुआ, उसमें बहुत सारे उनका आंखों देखा सुनाया है, वो भी बहुत मदर टेरेसा, मैं कोलकाता गया जब मदर टेरेसा की अंतिम यात्रा थी, वो मेरे जीवन के सबसे महत्वपूर्ण मैं कमेंट्री उसको मानता हूँ। तो वही अब वहां से मैं सिर्फ जो आप मतलब हमारे जो युवा मित्र हैं उनके मतलब की जो चीज वो बताता हूँ, एक दो उदाहरण साझा करता हूँ, और वो ये है, एक तो यही दिल्ली में हुआ कि जब परवेज मुशर्रफ की यात्रा थी, उसका मुझे लाइव करना था, नहरवाली हवेली में उनको जाना था,
तो वहां पे दो एक जब वो पहुंचते हैं वहां पे कमेंटेटर रखा गया बाहर सड़क पे ही, और एक नहर वाली हवेली के अंदर जब आते वो मुख्य कमेंट्री उसके लिए, फिर वहां मैं था। अब एक तो ये महसूस करिए कि कमेंट्री सबसे कठिन फॉर्मेट है, क्योंकि ऐसे तो आप आकाशवाणी के एयर कंडीशन स्टूडियो में बैठे हैं, फेडर आपके हाथ में, आपको खांसी आपने ऐसे फेडर नीचे किया, खांस लिया, कोई गलती हो गई तो वहां आपने चलिए अपने स्क्रिप्ट देख ली, कुछ कर लिया, वहां पे तो आंखों देखा हाल जब आप सुनाते हैं तो सीधे सीधे आपको लाइव चलते जाना है, बोलते जाना है, वहां फिर वापसी की भी कोई गुंजाइश नहीं बनती। क्रिकेट तो है नहीं, बारिश होगी तो कहें अच्छा जब मैच शुरू होगा तो वहां जाएंगे दोबारा, यहाँ तो पूरा हिंदुस्तान आपको सुनने लगता है। अब वो इवेंट में अगर देर हो गई तो हुआ क्या कि जब परवेज मुशर्रफ जो शेड्यूल टाइम था, मान लीजिए मैंने कोई मान लीजिए कि 4 बजे का कार्यक्रम है, अब हुआ ये कि पहले तो परवेज मुशर्रफ जो है कपड़े बदलने चले गए, अनशेड्यूल्ड अपने होटल चले गए, जब कपड़े बदल के बाहर निकले तो उनको पत्रकारों ने घेर लिया। तो जैसे 4 बजे से कमेंट्री शुरू होनी थी तो वो कमेंट्री अब वो सारा डिले हो गया और हम सारा सैटेलाइट जा चुका है तो कमेंट्री शुरू हो चुकी है। अब वो हम बोलते रहे कोई 4-25 मिनट बाद तो उनका जो शेड्यूल टाइम था उसके बाद आना हुआ। उसके बाद ये हुआ कि जो बाहर जो था हमें मैसेज मिला कि वो जो बाहर था जो भीड़ इतनी आ गई वो केबल हमारा कट गया, यानी अब वो बाहर वाले कमेंट्री नहीं करेंगे, वो भी कमेंट्री आपको करनी है। तो आप सोचिए कि 4 बजे जो शेड्यूल कमेंट्री थी वो सारा करते 4:50 पे परवेज मुशर्रफ की कमेंट्री है, तो हम बड़े सौभाग्यशाली होते जो सलामी मंच है जहाँ राष्ट्रपति जी बैठते हैं उससे बमुश्किल हमारा एक जो मंच होता है बहुत नजदीक होता है, करीब करीब बहुत सब कुछ साथ के साथ ही करीब करीब होता है, क्योंकि ताकि हम सब देख सके कमेंट्री के लिए, और वहां तो आपको वो बहुत सारी व्यवस्थाएं मिलती हैं, सब होता है। और यहाँ परवेज मुशर्रफ वाली कमेंट्री में वो आंगन था छोटा सा, उसमें एक रस्सी उन्होंने बांध दी, सारा मीडिया को यहाँ से धक्का मार रहा है, वहां से मार रहा है, हर जगह हिंदी इंग्लिश दो कमेंटेटर दिया, मैं खेला था। अब 50 मिनट तक मैं लगातार बोलता रहा, कुछ नहीं हो रहा है, तो हिंदुस्तान पाकिस्तान का संबंध, पुरानी दिल्ली और क्या क्या, मतलब 50 मिनट लगातार बोलना, वो कोई तो वो एक बड़ा, वो इसलिए बता रहा हूँ कि कैसे किसी आपके काम में तरह तरह के जोखिम आ जाते हैं, मतलब चैलेंजेस आ जाते हैं। गोवा में इसी तरह हुआ था, फ्लाइट लेट हो गई थी, फिल्म इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल था, तो वहां चलने गनीमत थी कि मेरे साथ एक अंग्रेजी वाला भी था, लेकिन वहां भी इसी तरह चला था, करीब 50 मिनट की देर से वो कमेंट्री शुरू हो पाई, लेकिन वहां बताने के लिए बहुत कुछ था, सिनेमा था, बहुत कुछ था, गोवा था, वगैरह वगैरह। एक तो ये, और अब एक मदर टेरेसा वाली आपको बात बताता हूँ, बहुत मतलब वो रोमांचक ये था कि पहली दफा मैंने हवाई यात्रा तभी की, तो क्योंकि टाइम वो था, हवाई फ्लाइट से सब भेजा गया वहां लोगों को। अब हुआ ये कि मतलब कई दफे हमारा जो सीनियर होना भी एक मुसीबत बन जाता है, तो हमारे जो थे वहां पे जो इंचार्ज थे उन्होंने कहा कि देखिए आप तो कंट्रोल रूम में बैठिए और सारा मॉनिटर करिए, क्योंकि 5 जगह से कमेंट्री होनी थी, कहीं कोई गड़बड़ हो तो आप संभाल लीजिएगा। मेरे सामने एक दूरदर्शन का रख दिया गया। अब मुझे लगा खाली आप इंट्रोड्यूस कर दीजिए, 2-3 मिनट का इंट्रोडक्शन देके और आप दे दीजिए, कोई एक गाड़ी के साथ चलेगा, तो गाड़ी जिसमें उनकी मदर टेरेसा की पार्थिव देह जा रही थी, फिर किसी स्पॉट पे रुक के कहीं और कमेंट्री होनी थी, फिर होते करते फिर वहां जाना था जहाँ ये सारे कार्यक्रम चलते हैं, वो तरह तरह के जो चर्च उनके आप जानते हैं। अब ये तो मुझे लगा मैं किस लिए आया यहाँ, 3 मिनट में बोल के और बैठ जाऊंगा, ये क्या हुआ, मतलब अपने आप को बड़ा वो कर रहा था, मैं महसूस कर रहा कि बड़े उत्साह के साथ आए थे कमेंट्री देने के लिए। लेकिन हुआ क्या कि वो जो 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 जिससे वो कर रहे थे तोप गाड़ी के साथ साथ जो कमेंटेटर थे हमारे, उनका कनेक्शन टूट गया, अब मुझे बोलना पड़ गया। अब वो मैंने बोलना शुरू किया, दूरदर्शन का वो मेरे सामने था। अब मजे की बात यह है कि दूरदर्शन भी चला गया, एक समय ऐसा आया कि दूरदर्शन भी चला गया, तो अब लेकिन रेडियो की कमेंट्री नहीं रुकी और 1-1.5 मिनट, लेकिन मुझे वो सारा एक दिन पहले वो सारा मैंने सारा घूमा था, देखा था, रेकी की थी कि कहाँ कहाँ कैसे कैसे जाएगी, और वो मतलब ये चीज अब इतिहास के ग्रंथ में कोई जानता नहीं है, वो तरह तरह के दृश्य बनाने पड़ते हैं, लेकिन कमेंट्री कोई जान नहीं पाया कि ऐसा कोई ब्रेक आया था। वो दूरदर्शन से 1-2 बार नहीं हुआ, कम से कम 2-3 बार ऐसा हुआ। और फिर ये भी हुआ कि कई जगह से एक जगह कमेंट्री दी गई तो वो कमेंटेटर रोने लगे, अब वो इतना भावुक हो गए, तो कमेंट्री में आपको रोना नहीं है, रुलाना है अपनी आप आवाज से,
और अपनी कमेंट्री से रुला सकते हैं, हंसा सकते हैं, जो भी करें जिस तरह का कार्यक्रम हो तो वो कर सकते हैं। लेकिन वो खुद ही तो वो कुल मिला के कहानी ये हुई जो मैं अपने आप को परेशान था कि ये मैं 2-3 मिनट बोल के चुप हो जाऊंगा तो क्या मतलब निकला, लेकिन वो ऐसा इत्तेफाक हुआ कि उसमें आधे से ज्यादा कमेंट्री मुझे ही करनी पड़ी। तो ये चुनौती की बात मैं कर रहा था कि आपको कैसे अपने काम में प्रेजेंस ऑफ माइंड काम आता है। तो बहुत रोमांचक रहा ये सफर, बहुत पूरा पाकिस्तान गया था, लाहौर जब हमारे अटल जी बस लेके गए थे वहां भी तरह तरह के बहुत अच्छे अनुभव मिले। सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए इतना अब हम पॉलिटिक्स में तो ये सब होता है और वो एक अपनी कहानी है, लेकिन वहां के लोग हिंदुस्तानी होने के नाते इतना प्यार देते हैं, इतनी इज्जत देते हैं। अगर उन्हें पता लग जाए भारत से तो पैसे नहीं लेते, किसी दुकान वाले को पता लग जाए वो पैसा लेने के लिए राजी नहीं होता। तो वो भी आप जब ऐसे जाते हैं, आपने सुना कुछ होता है लेकिन जब जाके देखते महसूस करते हैं तो वो कुछ और होता है। तो कुल मिला के बहुत ही एक रोमांचक ये सफर रहा, बहुत अच्छा। वाजपेयी जी आप बड़ा ही इंटरेस्टिंग तरीके से आपने बताया और जो आपको कहना था वो आपने कह भी दिया, जो हम चाहते भी हैं कि आप कहें। एक चीज बस और मैं जानना चाहता हूँ, उसके बाद हम स्टूडेंट्स के सवाल लेंगे। क्योंकि आपके व्यक्तित्व का एक जो महत्वपूर्ण आयाम है वो आपका कवि रूप है, तो आपकी ये कविता की जर्नी कहाँ से कैसे शुरू हुई और कैसे आप इस रचना धर्मिता की तरफ बढ़े और आपने काम किया? जी जी जी, जैसे मैंने कहा कि बचपन से मैं बहुत बहुत ज्यादा भावुक था, अभी भी हूँ, मतलब वो कहीं कुछ गया नहीं है, अभी भी कहीं मैंने बहुत तकलीफ हो जाती है, कहीं घटना हो नागालैंड में हो चाहे त्रिपुरा में हो चाहे अंडमान में हो, वो मेरा पूरा दिन फिर चला जाता है, वो एक मेरा। तो बचपन से ये था, मैं बहुत भावुक था और मेरे को, और ये जैसे साहिल लुधियानवी के साथ हुआ मेरे साथ भी एक था कि हम एक जमीन, हमने मेरे पिताजी जमींदार थे तो बड़े बड़े उम्र के लोग मेरे पांव छूते थे तो मुझे बड़ी तकलीफ होती थी, ये क्या हो रहा, मतलब मैं बच्चा ये मेरे पैर के छू रहे, तो मेरे विद्रोह शुरू से भीतर मेरे था और तो उस तरह का मैं भावुक था। तो ये कविता के प्रति मेरी रुचि थी, सारी कविताएं याद होती थी, लेकिन सबसे पहले कक्षा 9 में जब मैं पढ़ता था और हिंदी को लेके आंदोलन हुआ था, हिंदी को लेके बहुत सारे उस समय लाठी बाठी चली थी, उस समय सबसे पहली कविता मैंने हिंदी के लिए लिखी थी और फिर वो कविता बस वहीं की वहीं, क्योंकि मेरे परेशानी ये थी कि मैं टॉपर था तो बहुत ज्यादा कहीं मतलब वो ध्यान किसी तरफ दे नहीं सकता था, साइंस का स्टूडेंट था मैं तो फिजिक्स में एमएससी हूँ, तो फिर जैसे आजादी लड़ाई हो गई 71 की तो फिर कुछ वो कविताओं मुड़ी तो कहीं डायरी, लेकिन वो सारी चीजें डायरी तक रही। ये बात है 1900 जब मैं एमएससी प्रीवियस में था, तब जाके हमारे पड़ोस में एक बहुत बड़े कवि थे उनके रिश्तेदार, तो उनसे फिर वो संपर्क हुआ और फिर मैं कविता की यात्रा की तरफ चल पड़ा और फिर वो शुरुआत मैंने व्यंग वगैरह से की थी और उसके बाद फिर मैं जब ये गजल दुष्यंत कुमार जी गजल लेके हिंदी में आए तो मैं उससे जुड़ा, फिर वो ये सिलसिला अभी तक जो है चला जा रहा। वहां भी मैंने वही काम किया है कि ये जो मैंने जैसे मेरे परिचय बताया गया कि 30 फॉर्मेट्स की बात की गई, अब वो ये कि हमारे बहुत सारे पोएट्री फॉर्मेट्स खत्म होते जा रहे हैं, विलुप्त हो रहे हैं, तो उनको बचाया जाए। तो मैंने जैसे अब उदाहरण के लिए मैंने इसमें कोरोना पीरियड में पूरी साल भर मैंने एक कविता की पाठशाला चलाई अलग अलग फॉर्मेट्स के बारे में बताया, तो जिस दिन मतलब टू कट शॉर्ट माहिया का फॉर्मेट जैसे मैंने बताया तो आज भारत में 100 से ज्यादा लोग माहिये लिख रहे हैं और बहुत अच्छे लिख रहे हैं, जिन्होंने माहिया पहले जानते ही नहीं थे माहिया क्या बोला है। तो ये काम वहां भी मैंने किया है और मेरी कविता में भी वही बात है, मुझे कभी ये ख्वाहिश नहीं रही कि मुझे वो अवार्ड ये मिल जाए वो मिल जाए फला मिल जाए, मेरी ख्वाहिश वहां भी सोशल वो सामाजिक जो है बदलाव की बात रही। और उसका मतलब क्या हुआ, जैसे जब 92 की घटना हुई 1992 की अमृत जी, तो निर्मला देशपांडे जी जो पद्म विभूषण और विनोबा भावे की जो शिष्या थी, उन्होंने एक शांति के लिए एक महीने का वहां पे जंतर मंतर पे एक कार्यक्रम रखा था एक महीने के लिए, उसमें कोई 30-35 जो पोस्टर थे उनमें मेरी कविता की पंक्तियां जगह जगह वो थी, मुझे नहीं पता था, कोई डेलीगेशन आया राजस्थान से वो उसने आके बताया कि अरे आपने देखा जाके, मैंने नहीं देखा था। तो वहां भी कविता में भी मेरा वही रहता है एक कि काश मतलब समाज बदले देश बदले, और वही मतलब जैसे मेरी उपलब्धि मैं यही मानता हूँ, एक वो सीनियर बहुत सीनियर आईएएस ऑफिसर थे रिटायर्ड थे और उनको कैंसर हो गया, फिर उनसे उनकी ख्वाहिश पूछी उनके बेटों ने, तो उन्होंने कहा मेरे लिए मेरे और डॉक्टर कुमार बेचैन के लिए, कविता प्रेमी थे
कि बस वो अगर काश वो कविता मैं उनसे मतलब उनसे कविता सुन लूं। अब वो कार्यक्रम तय हुआ और बड़े हमें तो लेकिन वो नहीं इतफाकन उस बीच में वो चले गए इतफाक से। तो ये मेरी उपलब्धि है कि मेरी कविता कहीं किसी कहीं तक पहुंचे और उसका कहीं कोई इम्पैक्ट बने, बस इतना सा रहता है। जी अब हम कार्यक्रम के अंत में आपकी रचना का भी रसास्वादन करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूं कि जो छात्रों के सवाल हैं वो हम ले लें। स्टूडेंट जो लोग सवाल पूछना चाहते हैं वो कैमरे पे आए और अपना सवाल पूछें। सर, व्हाट इज योर ओपिनियन ऑन ओपन माइक्स हैपनिंग अक्रॉस द कंट्री? डू यू फील दैट दिस कुड बी चेंज द पर्सेप्शन टुवर्ड्स हिंदी पोएट्री एंड पोएट्री इन जनरल? उसमें सब लोग छप नहीं सकते थे तो क्या करते। हमारे तो कानपुर से कविता लौट के आ गई तो हमने समझा हमारा तो करियर खत्म हो गया, लेकिन सेम गजल वो हिंदुस्तान की सबसे टॉप मैगजीन में छप गई। क्योंकि उस जमाने में पैटर्न ये था कि आप तीन चार जगह भेज दो, जहां सेलेक्ट हो जाए वहां फिर आप बाकी मना कर दो। तो वही वाली बात है। तो लेकिन अभी जो सिनेरियो है, अभी जो परिदृश्य बहुत अच्छा है क्योंकि आपके हाथ में मीडिया आ गया है। देखिए ना, आप अपना ब्लॉग बना लीजिए, आप खुद फेसबुक पे डाल दीजिए, व्हाट्सएप पे डाल दीजिए, अब तो कोई वो नहीं है और खुला मंच हो गया था। ओपन माइक तो बहुत अच्छा हुआ। उसमें होता क्या है, जिसको हम कतई नहीं जानते, जो कविता के फील्ड में उस तरह फॉर्मली नहीं है, लेकिन कोई एक नौजवान उसकी कोई एक कविता, कोई ऐसा मौका होता है जब देश में कोई आंदोलन अभियान चल रहा हो और वो कविता लिखता है और वो कविता वायरल हो जाती है। तो ये बहुत अच्छा जो आप कह रही हैं, ये ओपन माइक, ये तो एक डेमोक्रेटाइजेशन हुआ है मीडिया का, तो ये बहुत अच्छा हुआ है और नई नई टैलेंट नई नई प्रतिभाएं आ रही है। और एक कहा जाता है कि अब यूथ को कविता, मैं नहीं मानता। मैं जगह जगह आपके यहाँ भी आया हूँ, कविता सुनाने भी आया हूँ प्रतियोगिता में, जगह जगह गया हूँ, स्टूडेंट्स युवा नौजवान लोग तो कविता को ऐसे प्यार से सुनते हैं, सराहते हैं। तो मैं मुझे बहुत नई पीढ़ी के लिए मैं बहुत आश्वस्त हूँ, मुझे युवाओं पर पूरा भरोसा है। जी और कोई स्टूडेंट है जो सवाल पूछना चाहता है? मुदिता सर, इन द मीन वाइल मेरा भी एक सवाल था। सर, जब हम क्रिएटिव राइटिंग की बात कर रहे हैं या हम जर्नलिज्म की भी बात कर रहे हैं, लिखने के बारे में बात कर, आपने कहा महसूस करना बहुत जरूरी है, तो हम किस तरीके से जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो हमारे अभी यूथ है, हम किस तरीके से उन्हें महसूस करने करने की मतलब एम्पथी बिल्ड करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? देखिए, ये बात सही है कि बहुत कुछ तो कुदरती होता है। देखिए, एक घटना होती है, सैकड़ों लोग उसको देखते हैं, उसी घटना से कोई कार्टूनिस्ट अपना कार्टून निकाल लेता है, कोई कहानीकार कहानी निकाल लेता है, कोई पोएट अपनी कविता निकाल लेता है, बाकी लोग देख लेते हैं। अफसोस उन्हें भी होता है, यह नहीं कह रहे कि वो अफसोस नहीं होता। कोई होता जो आगे बढ़ के उसको अस्पताल ले जाता, मान लो ऐसा कुछ हुआ है, तो वो अलग अलग है। लेकिन एम्पैथी बिल्डअप करना भी वो हो सकता है, और वो यूं हो सकता है कि जिस चीज से हम बिल्कुल वाकिफ नहीं होते हैं, उस दुनिया के नहीं होते। मसलन देखिए, ऐसी फिल्में हैं, ऐसी फिल्में भी बहुत है जिन्होंने क्राइम करना सिखाया है, और ऐसी फिल्में भी हैं जिन्होंने लोगों को का जीवन बदल दिया। अब उसमें से मैंने जैसे आनंद फिल्म की अगर हम बात करें, ऐसी बहुत सारी है, और या थिएटर, उस जमाने में नौटंकी होती थी, जो फोक थिएटर होता था, उसने लोगों का जीवन बदला है। महात्मा गांधी जी ने भी कोई नाटक देखा था और उससे उनको इंस्पिरेशन मिली, और मैंने भी अपने बचपन में हरिश्चंद्र जी का ही नाटक देखा था। वो चीजें आपके कहीं ना कहीं सिस्टम में आ जाती हैं। मेरे ऑफिस में बेशक 40-30 गाड़ियां रही हो, लेकिन अगर मुझे निजी काम से जाना हुआ तो मैं अपना बस से और ऑटो से और उससे ही जाता था। तो ये सिस्टम में आपके चीजें ऑटोमेटिकली आती हैं। तो एम्पैथी बिल्डअप भी की जा सकती है, उसके लिए वही तरीका है, पोएट्री है या थिएटर है या गाना है या सिनेमा है। लोगों पूरे देशों के कानून बदल गए हैं किसी एक नाटक की वजह से, किसी एक नॉवेल की वजह से, किसी एक या उस पोएट्री की वजह से बहुत कुछ बदला है। तो एम्पैथी भी यानी उसका तरीका वही कि आपको एक एक्सपोजर देना पड़ेगा दूसरी दुनिया का। जब तक वो उस दुनिया से वाकिफ नहीं है, उस चीज से वाकिफ नहीं, तब तक वो अपनी दुनिया में ही रहेगा, कुएं का मेंढक जिसको हम जैसे कहते हैं। तो उसको बाहर लाया जाए तो उसको दुनिया दिखाई देगी। तो वही है जैसे जेलों में, मेरे सबसे बढ़िया चैलेंज वो होता है, जब तिहाड़ जेल में कई बार मैं जाके कविता पाठ किया तो वो बहुत बड़ा चैलेंज होता है। काश इस तरह का
जो क्रिएटिविटी है वो ऐसी जगहों पे और ज्यादा बढ़ाई जाए। जैसे हमारे जमाने में हर हफ्ते, हर शनिवार को, हर सैटरडे को सारे स्टूडेंट्स मिलके और बैठते थे, वो होता था, तो उसमें लोग कविता सुनाना, गाना सुनाना, अंताक्षरी खेलना वगैरह, तो वो बिल्डअप होता। अब वो सारी चीजें खत्म होगी तो हम देख रहे हैं हमारे नौजवान, हमारे बच्चे भी क्या कर रहे हैं, जो पब्लिक स्कूल के बच्चे तरह तरह के क्राइम कर रहे हैं, वो इसी वजह से कि उनको हमने उस तरह की चीजें नहीं दी है जो एम्पैथी बिल्डअप कर पाती। जी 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 वाजपेयी जी, अब मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि आप कोई भी ऐसी अपनी एक कविता हमारे छात्रों को सुनाएं जो आपको सबसे ज्यादा पसंद हो और जिसमें आपको लगता है कि युवा वर्ग को के लिए कुछ उसमें इंस्पिरेशन छिपा है। तो मैं वो वही रचना सुनाऊंगा जिसमें इंस्पिरेशन वाली बात है जी, जी। और सबसे पसंद वाली बात वो अलग जाती है। ठीक है, ठीक है। जी, जी। तो सबसे पहले मैं एक आपको मुक्तक सुनाता हूँ, चार लाइन का ये होता है। वो ये है कि दर्द खुद झेल के खुशियों की फसल देते हैं, दर्द खुद झेल के खुशियों की फसल देते हैं, जिनमें खतरे हो उन्हीं राहों पे चल देते हैं, और जिनकी सोचों में है औरों की भलाई हर पल, जिनकी सोचों में है औरों की भलाई हर पल, ऐसे कुछ लोग ही दुनिया को बदल देते हैं, ऐसे कुछ लोग ही दुनिया को बदल देते हैं। ये मैंने एक मुक्तक आपसे साझा किया। एक गीत मैं आपको सुनाता हूँ, ये इनोवेशन पे गीत है और ये हमारे युवा दोस्तों के मतलब का है, लेकिन उस गीत से पहले भी एक दो मेरा एक शेर सुन लीजिए, दो पंक्तियां सिर्फ सुन लीजिए कि सिमटा तो एक तंग से घेरे में रह गया। क्योंकि मैं ऐसे कितने लोगों का साक्षी हूं कि एक नौजवान आता है मेरे पास कि स्पोर्ट्स का प्रोग्राम करने का इंटरेस्ट लेके, फिर वो पूरी दुनिया में जाता है जब फुटबॉल का ये फीफा वर्ल्ड कप होता है वगैरह वगैरह इवेंट्स होती हैं, तो मुझे कितनी खुशी होती कि ये वही नौजवान है जो 18 साल की उम्र में मेरे पास आया था कि हमें उसका स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट है, उसको एक प्लेटफॉर्म मिला तो वो पूरी दुनिया में छाया हुआ है। तो वो शेर सुनिएगा कि सिमटा तो एक तंग से घेरे में रह गया, सिमटा तो एक तंग से घेरे में रह गया, उड़ जाता तो आकाश की सीमा नहीं होती, उड़ जाता तो आकाश की सीमा नहीं होती। तो उड़ने की जरूरत है, अपने पंख को संभाल करके और धरती पर नजर टिका करके उड़ने की बहुत जरूरत है। कई दफे हम अपने टैलेंट को खुद नहीं महसूस पहचान पाते दुर्भाग्य से। अभी तो एक ऐसा दौर है जिसमें लोगों ने ये भूल गए कि उनके पास दिमाग दिया है भगवान ने और सोच सकते हैं वो लोग, तो वो तो एक अजीब कहानी है। खैर, मैं गीत सुनाता हूँ हमने युवा दोस्तों के लिए। गीत इस तरह है, यदि भीड़ भरी इस दुनिया में अपनी पहचान बनानी है, यदि भीड़ भरी इस दुनिया में अपनी पहचान बनानी है, तो फिर ये बहुत जरूरी है कुछ अलग करो, कुछ नया करो। यदि भीड़ भरी इस दुनिया में अपनी पहचान बनानी है, तो फिर ये बहुत जरूरी है कुछ अलग करो, कुछ नया करो। अब अंतरा सुनिएगा कि न्यूटन से पहले भी लाखों पेड़ों ने सेब गिराए थे, न्यूटन से पहले भी लाखों पेड़ों ने सेब गिराए थे, क्यों और गिरा कैसे नीचे ये लोग सोच कब पाए थे, क्यों और गिरा कैसे नीचे ये लोग सोच कब पाए थे, हर पल जिज्ञासा के अनंत क्षितिजों में विचरण किया करो, कुछ अलग करो, कुछ नया करो। और दूसरा अंदरा है, देखिए ब्रूनो को हजारों की भीड़ में जिंदा जला दिया गया था, उसने क्राइम क्या किया था, वो कहता था कि धरती सूरज का चक्कर लगाती है, लेकिन उस समय का धर्म ये कहता था कि नहीं, सूरज धरती का चक्कर लगाता है, तो उसको जिंदा जला दिया। वो एक कागज लिए पादरी खड़े थे कि बस इसमें साइन कर दो कि सूरज धरती का चक्कर लगाता है, हम तुम्हें छोड़ देंगे। तो गीत का अंतरा सुनिएगा कि जब ब्रूनो बोला धरती ही करती है सूरज का चक्कर, जिंदा ही भून दिया लेकिन वो डटा रहा अपने सच पर, कि जिंदा ही भून दिया लेकिन वो डटा रहा अपने सच पर, दुनिया चाहे दुश्मन हो ले हर सही बात पे डटा करो, कुछ अलग करो, कुछ नया करो। और देखिए जितने धर्म बने हैं उनके पैगंबरों को देखिए आप, उन्होंने जो समाज में जो होता था उससे उल्टा चले, उसको उससे अलग हटके चले, कि ईसा हो, बुद्ध, मोहम्मद हो महावीर या नानक हो, सब धर्मों के ये वो हैं, कि ईसा हो, बुद्ध, मोहम्मद हो महावीर या नानक हो, उन सभी रूढ़ियों को तोड़ा जो मानव हित में बाधक हो, मत आंख मूछ अनुसरण करो, मत आंख मूछ अनुसरण करो, एक सोच स्वयं की रखा करो,
कुछ अलग करो, कुछ नया करो। और इनोवेशन क्यों, कि दुनिया में यदि इतने सारे ये आविष्कार नहीं होते, अगर ये नहीं होता अभी ये मीडिया हम आपसे कैसे बात कर रहे होते, कि दुनिया में यदि इतने सारे ये आविष्कार नहीं होते, जीवन में सुख सुविधाओं के इतने अंबार नहीं होते, बेहतर दुनिया का एक सपना हर पल लाखों में रचा करो, कुछ अलग करो, कुछ नया करो। और अंतिम है कि हर राह बने एक अलग राह, हर कदम बने एक नया कदम, ये दुनिया बदलेगी जरूर, थोड़ा सा भी यदि बदले हम, ये दुनिया बदलेगी जरूर, थोड़ा सा भी यदि बदले हम, सब में हो अपनी अलग छाप, पहचान स्वयं की रखा करो, कुछ अलग करो, कुछ नया करो। यदि भीड़ भरी इस दुनिया में अपनी पहचान बनानी है तो फिर ये बहुत जरूरी है, कुछ अलग करो, कुछ नया करो। बहुत बहुत धन्यवाद। लाजवाब लाजवाब, मतलब आपने तो छात्रों के लिए कहा, या तो हम सभी को इंस्पायर हो गए, इतने मोटिवेट हो गए, मतलब एकदम चार्ज कर दिया आपने इतनी अच्छी कविता सुना के। अब मैं डॉक्टर सुष्मिता बाला से अनुरोध करूंगा, अगर वो कुछ कहना चाहें या कुछ पूछना चाहती हैं तो। हाँ, मैं तो सुन रही थी सर को, और हमेशा ही जब भी सर को सुनती हूँ तो इतना प्रेरणा मिलती है और इतना उत्साह अपने आप बिल्ड हो जाता है, कि क्योंकि मुझे भी लगता है कि हमेशा कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, जिसमें जरूरी यही है। और स्टूडेंट्स को भी मैं बराबर यही कहना चाहती हूँ कि कुछ करो, करना ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि लाइफ हमारी कितनी बड़ी है हमें नहीं पता। हम इस समय में जितना जो कुछ कर सकते हैं कर लेना चाहिए, और एनर्जी लेवल जो अभी है, मुझे लगता है शायद हमारा, हम लोगों की उम्र में जो हमने बचपन से सीखा और बचपन से किया, उसमें हमारा एनर्जी लेवल अभी तक उतना ही बना हुआ है। और स्टूडेंट्स को भी उतनी ही एनर्जी लानी चाहिए ताकि वो ज्यादा से ज्यादा काम कर सके। और वाजपेयी जी का तो मैं हमेशा सुनती हूँ, और मुझे लगता है कि ये प्रोग्राम कभी खत्म ही ना हो, चलता ही रहे, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। और जैसे आपने कविता सुनाई, इसके अलावा भी जैसे आपने अभी बात की थी कि कोरोना के टाइम में आपने माया का फॉर्मेट एक बनाया, तो वो मैं पूछना चाहती थी, वो क्या है फॉर्मेट? नहीं नहीं, वो फॉर्मेट नहीं है, तो बहुत पुराना। नहीं नहीं, मेरी तकलीफ ये कि बहुत सारी जो हमारी विधाएं हैं पुरानी, अब जैसे रामचरित मानस लिखी गई, इतना प्यारा छंद, वो खत्म हो गया, करीब करीब खत्म हो गया। अब क्यों खत्म हो गया भाई? इसी तरह माहिया तो हमारी मिट्टी का छंद है, अपनी मिट्टी का, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर वगैरह, इसको टप्पा भी बोलते हैं, सिनेमा में भी इस्तेमाल हुआ है, तो वो माहिया, ये गा के सुनाया जाता है, क्योंकि फोक ये लोक छंद है। मैं आपको दो माहिया सुनाता हूँ, कोई बात? जी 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 जी। बहुत छोटा सा छंद है, 3 पंक्तियां होती है, 12 मात्राएं, 10 मात्राएं और 12 मात्राएं, क्योंकि पोएट्री में भी सारा मैथमेटिक्स का खेल है। तो ये माहिया ये है, मैं सिर्फ दो माहिया सुनाता हूँ आपको। कि जो लोग शिखर पर हैं, अब वो लौटते मजदूरों की याद करिए, घर लौटते मजदूरों की, पैदल जा रहे हैं। कि जो लोग शिखर पर हैं, काश उन्हें देखें जो नींव के पत्थर हैं, काश उन्हें देखें जो नींव के पत्थर हैं। और एक एक माहिया चलिए और सुनिए, तो एक हमारे नौजवानों के लिए। कि देखो भरमत सपने, देखो भरमत सपने, वो तरकीब करो सब सपने हो अपने, वो तरकीब करो सब सपने हो अपने। और आखिरी माहिया सुनिए, ये मेरा बहुत प्रिय माहिया है। कि जीवन एक लोरी है, कि जीवन एक लोरी है, झूला सपनों का और वक्त की डोरी है, झूला सपनों का और वक्त की डोरी है। जी जी, ये माहिया है। जी जी, मजा आ गया, मतलब ये आपने जितना सुनाया है उससे भी ज्यादा आनंद आ गया माहिया को सुन के। तो अब हम चलते हैं कार्यक्रम की समाप्ति की ओर।
इस कार्यक्रम में आने और इतना समय हमें देने और इतनी अच्छी बातें हमारे साथ करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और ख़ास तौर से कंक्लूडिंग अगर मैं कुछ कहना चाहूँ तो मुझे सबसे अच्छी बात लगी आपने जो माया से लेके उससे पहले भी जो कविता सुनाई, वो जिस तरह का आपने एक मोटिवेशन लाने की बात कही कि जो, और ख़ास तौर से आखिरी बात कि सिर्फ सपने देखने से नहीं होगा, उन सपनों को अचीव भी करना है और उनको अचीव करने का एक प्रयास भी करना है। आपने एक बदलाव की बात की, एक अच्छी दुनिया बनाने की बात की, एक बेहतर दुनिया बनाने की बात की। आपने लगातार जो जिज्ञासा है, जैसे हम अपने यहां भी इस तरह की कोशिश करते हैं, हमने व्हाट्सएप ग्रुप भी इस तरह के बनाए हुए, वी इंक्विजिटिव, जानने की इच्छा, क्योंकि जानने की इच्छा या जिज्ञासा वो आपके आगे बढ़ने के लिए उसका मूल मंत्र है। आपने उसकी बात की और खास तौर से जो मीडिया का जिस तरह का पेशा है और जो जो चीजें आपने अपने अनुभव से बताई, मीडिया में आपको हर समय हर चैलेंज के लिए तैयार रहना है। जिसने आपने कमेंट्री के अपने अनुभव साझा किए, किस समय कौन सी चुनौती आपके सामने होगी आपको नहीं पता, तो आपके पास वो कॉन्फिडेंस होना चाहिए, वो आत्मविश्वास होना चाहिए कि किसी भी स्थिति में यू कैन पुल ऑन, आप उसको आगे ले जा सकते हैं। एक्सट्रीम पोर आपको बोलना आना चाहिए, आप इमीडिएटली, आपके पास कंटेंट नहीं भी है फिर भी आप अपनी बात को कैसे रख सकते हैं, कैसे बोल सकते हैं और विपरीत परिस्थितियों में भी कैसे परफॉर्म कर सकते हैं, किस तरह की जो आपने प्रेजेंस ऑफ माइंड की बात की, अपने प्रेजेंस ऑफ माइंड को कैसे बना के रख सकते हैं और कैसे आपका जो ऑब्जर्वेशन है वो स्ट्रांग होना चाहिए, आपके पास इनोवेशन, नई नई चीजें, नए आइडियाज आपके दिमाग में होने चाहिए, अवसर का फायदा उठाना चाहिए और जो आपको समाज के लिए जो आप अच्छे से अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि मीडिया में आने का मतलब सिर्फ नौकरी और पैसा नहीं है, जैसा आपने बताया और मैं व्यक्तिगत रूप से भी उस बात से सहमत हूँ कि अगर आप मीडिया के प्रोफेशन में आ रहे हैं तो आपके दिमाग में कहीं ना कहीं ये होना चाहिए कि कैसे मैं बेहतर कर सकता हूँ, कैसे एक समाज को बेहतर बना सकता हूँ, कैसे देश के लिए कुछ कर सकता हूँ। तो आपने इतनी सारा इंस्पिरेशन हमें दिया जिसके लिए हम सचमुच आपके दिल से बहुत बहुत आभारी हैं और इसी के साथ हम इस कार्यक्रम की समाप्ति करते हैं। सारे प्रतिभागियों का, सारे लोग जो भी अटेंडीज हैं जो इस सेशन में हैं, विद्यार्थी, छात्र, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं आखिरी में सपना कैमरा ऑन कर ले, मैं सिर्फ आपका आभार व्यक्त करूंगा कि मुझे आपने ये मंच प्रदान किया और अपने नौजवान दोस्तों से सबसे यही कहना चाहूंगा कि हमारी सबसे बड़ी मुसीबत क्या है कि हम पूरी जिंदगी 100 साल जिंदा रहते हैं लेकिन अपने दिमाग जो ईश्वर दे के भेजता उसका 1% भी नहीं खर्च कर पाते कई बार, और वो 99% दिमाग हमारा चिता में जल जाता है या कब्र में दफन हो जाता है। तो उसका इस्तेमाल अगर ज्यादा से ज्यादा करेंगे तो ही होगा। जिसको 40 भाषाएं आती हैं उसको 41वीं भाषा सीखना बड़ा आसान है, जी जी। जिसको 40 इंस्ट्रूमेंट बजाने आते हैं वो 41वां इंस्ट्रूमेंट बजा लेगा। वो कोई धरती से वैसे कोई अलग होके नहीं आते, हमारे लक्ष्मी शंकर जयकिशन के जयकिशन जी और लक्ष्मीकांत प्यारेलाल के प्यारेलाल जी, ये लोग 50-50 बाद इंस्ट्रूमेंट बजा लेते थे। विनोबा भावे जी को 50 भाषाएं आती थी, तो वो कोई चमत्कार नहीं था, वो उन्होंने अपने दिमाग का बेहतर इस्तेमाल किया था। धन्यवाद। The first impression that comes to our mind about any college, tall buildings, big classrooms, large lobby areas, thick books, IT labs, assignments, class tests and projects, nothing besides that. Every hour, minute, second spent here help us carving and shaping our persona, cultivating innovative mindsets for the challenging world. Learning is a lifelong process. Sharing knowledge, inculcating values of life, spark the innovative horizons of mind. Fun and frolic is the nature of every nook and corner here. A daily dose of thrill, we are sure to get here.